हाय फ्रेंड्स। कोई विश बहुत लंबे टाइम के बाद अगर मैनिफेस्ट हो जाती है तो मिरेकल तो लगता ही है। ओके, खुशी भी बहुत होती है। वही इनके साथ हुआ है। और ये जो विश इन्होंने मैनिफेस्ट की है 2 साल के बाद। ओके। और इस तरह की काफ़ी सारी सक्सेस स्टोरीज हम चुके हैं, लेकिन मैं ये यहाँ पे इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इससे कुछ चीज़ें आप भी समझ सकते हैं, सीख सकते हैं। जो लोग 21 दिन में ही डेस्परेट होकर चीज़ें छोड़ देते हैं, हार मान लेते हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी है ये समझना कि टेक्निक्स या फिर लॉ ऑफ अट्रैक्शन या कोई वाइब्रेशंस जो आपने पॉजिटिवली भेजी है यूनिवर्स में, वो ज़रूर मैनिफेस्ट होंगी। कभी चीज़ें टाइम लगा देती हैं, उसमें काफ़ी सारी बातें होती हैं, सिर्फ एक बात रिस्पॉन्सिबल नहीं होती। ओके, बट इन्होंने देखो 2 साल के बाद मैनिफेस्ट किया, इनकी सक्सेस स्टोरी है। मैं पूरा डिटेल में नहीं पढ़ूंगी। ओके, बस मेन चीज़ बताती हूँ कि इन्होंने किया क्या। इन्होंने कुछ रिचुअल्स किए थे, टेक्निक्स किए थे, लेकिन उसके बाद फिर सब छोड़ दिया। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं छोड़ा कि एक होता है ना कि हमने छोड़ दिया अब ये समझ के कि बस कुछ होता ही नहीं है, सब बेकार है, सब झूठ है, ये सोच के नहीं छोड़ा इन्होंने। बस ऐसे ही छोड़ के नॉर्मल जो भी टेक्निक्स या रेमेडीज़ मैंने अपने चैनल पर डाली वो सब फॉलो किया। सबसे इम्पॉर्टेंट जो ये लिखती हैं वो लिखती हैं कि विष्णु जी के नामों का जाप किया है इन्होंने। विष्णु सहस्त्र नाम जो मैं कहती हूँ, सी व्हाट होता क्या है, जब हम इन नामों को, मंत्रों को जाप करते हैं, वाइब्रेशंस बहुत हाई हो जाती हैं। और मैं हमेशा बोलती हूँ, जब विष्णु जी के 1000 नामों को पुकारोगे, एक नाम तो ज़रूर सुनेंगे ही सुनेंगे, और पलट के फिर आपकी विशेष तो मैनिफेस्ट होंगी ही। इसके साथ एक चीज़ और है, जब हम विष्णु जी के नामों का उच्चारण करें, मंत्रों का उच्चारण करें, तो कुछ नेगेटिविटी भी ख़त्म होती है। वास्तु दोष जो हमारे घरों में होते हैं वो भी ख़त्म होते हैं। ये थोड़ा सा दूसरे लेवल पे जाके हो गई चीज़, बट ज़रूरी है जाननी। इसके बाद ये लिखती हैं कि कुछ दिन पहले 7 जनवरी वाला जो रिचुअल था मैम, मैंने वो भी किया, सेल्फ लव किया, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। 5 तारीख को फुल मून वाला रिचुअल भी किया है इन्होंने। फुल मून का रिचुअल तो ऑब्वियसली हमेशा अच्छा होता है, इसलिए हर फुल मून पे मैं कुछ ना कुछ रिचुअल आप लोगों को बता ही देती हूँ कि ज़रूर कर लो अपनी अपनी विशेज़ के लिए। ओके। और जो एक वीडियो डाली थी श्री शिवाय शिवाय नमस्तभ्यम वाली, मैं वो भी फॉलो करती हूँ। विष्णु सहस्त्र नाम किए थे अभी 5 मिनट पहले, और मैम आज तो मिरेकल हो गया। उन्होंने खुद फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी, फाइनली वापस आ गए वो। अब मैं बहुत खुश हूँ। और मैम जो बंदा छोड़ के चला गया था, आज वो खुद झुक गया। मैम मैं इतनी खुश हूँ, कम से कम किसी को नहीं बता सकती, पूरे 2 साल बाद वापस आया। सो सी 2 साल का टाइम बहुत बड़ा होता है। ओके, यहाँ तो 2 दिन के बाद ही लगता है कि सब खत्म हो जाएगा, बट इनका 2 साल के बाद भी इन्होंने मैनिफेस्ट किया। और ये मैनिफेस्टेशन के पीछे अगर कुछ सीक्रेट है, कुछ चीज़ है, तो वो ये है कि एक विश्वास था, दूसरा तसल्ली, सब्र है मन में, पेशेंस है। सेल्फ लव में जब रेस कर लेते हो अपने आप को, तो वैसे भी सब्र शांति आ जाती है दिल में, जो बहुत ज़रूरी है। बार बार हम कहते हैं ना, डेस्परेट मत हो, डेस्परेट मत हो। डेस्परेट वर्ड क्यों? क्योंकि आप जितना ज़्यादा पागल होगे चीज़ों के पीछे, उतनी ज़्यादा चीज़ें दूर चली जाती हैं, मिलती ही नहीं है बाद में तो फिर। ओके। एंड इनको अच्छा, एक चीज़ और, जो हमें ये लगता है ना कि कोई चीज़ मैनिफेस्ट होने वाली है तो कैसा फील होता है, क्या हमें क्या साइंस मिलते हैं यूनिवर्स से? कभी कभी साइंस हमें खुद से पता चल जाते हैं। हमारी बॉडी में ना ईश्वर ने ऐसी ऐसी शक्तियाँ दे रखी हैं कि हम अपनी बॉडी को खुद हील भी कर सकते हैं। कुछ नेगेटिव चीज़ है तो उसका अंदेशा हमारी बॉडी खुद बता देती है। गट फीलिंग जो हमें बता देती है कि क्या चीज़ होने वाली है, क्या गलत क्या सही। ओके। हमारी इंट्यूशन की शक्ति जो हमें बता देती है कि आगे क्या होने वाला है। तो बहुत सारी शक्तियों के साथ यूनिवर्स ने हमें पहले से ब्लेस किया हुआ है। हाँ, ये अलग बात है कि हम उसको समझ नहीं पाते, उन शक्तियों को अनदेखा करके हम दूसरों की शक्तियों पर डिपेंड हो जाते हैं। ओके। सो इनको कैसा फील हुआ है जब इनकी विश मैनिफेस्ट हुई है, ये होने वाली थी उसी दिन। तो ये लिखती है, मुझे सुबह से हिचकी आ रही थी, मेरे दिल से आवाज़ आ रही थी कि कुछ तो अच्छा होने वाला है। एंड मैम यू आर सो ग्रेट, लव यू मैम। यहाँ तक कि एस्ट्रोलॉजी ने भी बोल दिया था कि नहीं आएगा, उसके लिए मैम मैंने 50,000 खर्च किए थे, पर आपकी वजह से सब हो गया। थैंक यू सो मच। थैंक यू डियर, थैंक यू सो मच। यस, इसी तरह के इंट्यूशंस होते हैं। कभी लगेगा ना कि हमें कुछ ऐसा फील हो रहा है, कुछ तो अच्छा होने वाला है आज,
अपने आप ही पता चल जाता है। ओके, बाकी तो बहुत सारे साइंस हैं और मेरी कई वीडियोस हैं जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि क्या क्या साइंस होते हैं जब हमारी विश मैनिफेस्ट होने वाली होती है। एंड सी, इनका 2 साल के बाद कॉल आना, कॉल किया, कंप्लीट पर्सन का वापस आना बहुत बड़ी बात होती है। तो इन्होंने ये मैनिफेस्ट किया। अच्छा, अभी 2 दिन पहले, 2 दिन क्या, मैंने कल ही तो अभी एक कैंडल स्पेल डाला था, डिज़ायर स्पेल करके, जिसमें कि मोमबत्ती को यूज़ करके अपनी विशेस लिखनी थी। रात को 11:11 पे आपको अपनी इंटेंशंस डालनी है। उसकी सक्सेस स्टोरी आई है एक ही रात के अंदर। ओके, और ये बताना बहुत ज़रूरी है इसलिए क्योंकि इससे आप लोगों को एक जो विश्वास होता है ना, जो हम कहते हैं बिलीव करो, ट्रस्ट करो, लेकिन हम इंसान हैं, बिना किसी सहारे के कोई चीज़ हमें समझ नहीं आती है, राइट। तो ये आप स्टोरी इसको समझ सकते हो, और ये स्टोरी मैंने पिन भी कर रखी है उसी वीडियो में। अगर जिसको भी लग रहा होगा कि ये स्टोरी मेरी बनाई हुई है, ये कुछ ऐसा, आप जाकर के उस वीडियो में चेक कर सकते हैं। पिंड है, जिन्होंने भी ये लिखी है उन्हीं की स्टोरी है ये। और ये लिखती हैं कि कांट बिलीव इन माई आइज़ मैम, मैंने बहुत दिन से आपके बहुत सारे प्रोसेस किए, बट रिज़ल्ट नहीं मिल रहा था। ये स्पेल करने के बाद अपने मोबाइल, ओके, आपने मोबाइल यूज़ करने के लिए मना किया था, बट आई डोंट नो, अभी ये स्पेल कंप्लीट करने के बाद मुझे लगा कि उनका मैसेज आया होगा और मैजिक हो गया मैम। मैं कहीं ना कहीं कुछ हद तक टूट चुकी थी, बट उनका मैसेज आने के बाद मैं बहुत खुश हूँ। आई कैंट एक्सप्रेस माई हैप्पीनेस इन वर्ड्स मैम, और ये सब यूनिवर्स और आपके वजह से पॉसिबल हुआ है मैम। मुझे इतनी इंस्टेंट रिजल्ट मिली, इसलिए एसपी को रिप्लाई करने से पहले मैंने आपको और यूनिवर्स को थैंक यू किया। थैंक यू सो मच वंस अगैन। थैंक यू यूनिवर्स, एंजल, डिवाइन, थैंक यू मैम। लॉट्स ऑफ लव फ्रॉम माई साइड। विदाउट योर सपोर्ट it can't be possible to happen. Okay, so this is really miraculous. अच्छा, एक चीज़ मैं बता दूँ, ये जो कैंडल वाला स्पेल मैंने बताया है आप लोगों को करने के लिए, इसमें कुछ कमेंट्स मैंने पढ़े थे, सॉरी, जिसमें लिखा हुआ था कि हम दिन में कर सकते हैं 11:11 पे, हम रात में नहीं कर सकते, या फिर हमारी नाइट शिफ्ट है, इस तरह के इश्यूज़ थे। तो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि अगर आपकी नाइट शिफ्ट भी है, तब भी आप, नाइट शिफ्ट वालों के लिए स्पेसिफिकली, कि आप अगर दिन में जब सोते हैं तो वो सोने का टाइम फिर आप मैनेज कीजिए। दिन का अगर 11:11 का आप टाइम रख रहे हो, देन यू हैव टू, उसके बाद आपको सोना ही है। ओके, सी, मैं इस स्पेल के सक्सेस के पीछे का जो राज है वो यही है कि आप, इसीलिए मैंने बोला है कि इस सारे स्पेल को करने के बाद कोई और मोबाइल चेक नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, चुपचाप जाके सो जाना है, क्योंकि सबकॉन्शियस तभी एक्टिव होगा, हमें सबकॉन्शियस की पावर को यूज़ करना है। इसलिए मैंने इसको दिन में करने के लिए मना किया है। दिन में नहीं, आपको रात में ही करके सोना है। सिर्फ दिन में आप कर लो, स्पेल है, आप क्यों नहीं कर सकते? कोई ऐसा थोड़ी है कि बिल्कुल आप कर ही नहीं सकते, कुछ हो जाएगा, कुछ नहीं होगा, आप कर लो। लेकिन एक चीज़ होती है ना कि इसकी पावर्स कब है, इफ़ेक्टिव कब है। तो इफ़ेक्टिवनेस और पावर के हिसाब से अगर आपको देखना है, तो मेरी तरफ से जो रिकमेंडेशन है वो रात की है। 11:11, 11:11 की पावर डालनी है, 1176 की पावर डालनी है। इसके साथ इस स्पेल को करने के तुरंत बाद सोना है। लास्ट थॉट यही होना चाहिए, बिकॉज आप फ्लेम को गेज, जो त्राटक है, उसकी पावर भी हम यहाँ पे ले रहे हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ों को मैंने मिक्स करके इसको इसीलिए इनकॉर्पोरेट करके बोला है, तब भी ये एक बार के करने में ये रिजल्ट्स मिल रहे हैं, और आपको भी मिलेगा। लेकिन जिस तरह से बोला है वो करिए प्लीज़। ओके, इसमें मैनिपुलेशन मत करिए। एक किसी ने क्या लिखा था मुझे कि कैंडल की जगह हम तेज पत्ता जला सकते हैं क्या? माय गुडनेस, अगर ऐसा कुछ होता तो मैं ऑलरेडी उसी में बचा चुकी होती। मैनिपुलेशन अगर मतलब चेंजेस करने हैं तो इस हद तक कि आपने कैंडल को ही उठा के रिप्लेस कर दिया बेलीफ से। प्लीज़ इतना भी ज़्यादा चेंजेस मत अपने आप लेके आइए ना, स्पेल है। ओके, और बहुत सोच समझ के, बहुत चीज़ों को देख परख के, उसकी पावर्स को हम समझ करके, तब मैं यहाँ पे आप लोगों के सामने कुछ लेके आ रही हूँ। और वैसे ही कीजिए जैसे बताया है। ओके, एंड तभी आपको रिजल्ट्स भी जल्दी मिलेंगे। ठीक है, तेजपत्ता टेक्निक करने का अलग तरीका है। आपको अगर तेजपत्ता टेक्निक करना है आप वैसे कर लो। ओके, बट ये कैंडल स्पेल कर रहे हो, अगर इस तरह के रिजल्ट्स चाहिए तो प्लीज़ रात के 11:11 पे करिए, और करने के बाद चुपचाप सो जाइए। बस कंटिन्यूस 3 दिन करना है। एक का, हाँ, एक का और कमेंट में पढ़ रही थी कि हॉस्टल में रहते हैं, एंड वहाँ पे
रात में मतलब एक दिन अगर कर लिया और एक दिन मिस हो गया तो फिर क्या करें? मिस मत करिए, रेगुलर होना चाहिए। वाई? बिकॉज आज मेरी थॉट यहाँ पे है ना, कल रात को अगेन मुझे अपनी थॉट को क्रिएट करना है, तो वो वाइब्रेशंस आप ऊपर ऊपर यूनिवर्स में भेज रहे हो। ओके अगर आप बहुत दिन का गैप दे दोगे तो थॉट तो सोच ऐसी है, इंटेंशंस ऐसे हैं कि ड्रॉप डाउन होने में टाइम नहीं लगता। सारे दिन हमें अनगिनत थॉट्स आ रहे हैं जा रहे हैं, कौन सा वाला कहाँ एब्जॉर्ब हो जाएगा माइंड में हमें पता नहीं है। इसलिए कंटिन्यूएशन, कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। ओके सो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए। एंड येस, इस तरह से सक्सेस जैसे इन्होंने अट्रैक्ट की है, सेल्फ लव को हाई रखिए, सब कुछ होगा, सब पॉसिबल होगा। ओके सो दैट्स ऑल गाइस, थैंक यू।